हिट कलर क्या बोल रही हूँ, नया कलर है जो कि हिट होने वाला है, मुझे पता है। इतना सुंदर लग रहा है भाई ये कलर, तो मास मान लगा आसमान से परी आ गई हो, इतना सुंदर लग रहा है। जर्मन रेयन फैब्रिक में सुपर हिट है ये प्रिंट, हमारा सुपर हिट है गाइस, बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आप भी ब्लैक, रेड, ब्लू से बोर हो गए हो, ग्रीन से बोर हो गए हो, तो मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए आसमानी स्काई ब्लू कलर, बहुत अच्छा लग रहा है। नेक के पर सर आपको वर्क मिलने वाला है इस तरीके से, ठीक है जी। पॉकेट्स आपको यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक है। किलॉट्स में भी आपको नीचे पॉकेट्स मिलने वाली है, इस तरीके से स्लीव्स आपको मिलने वाली है। ये इसकी बैक लुक जाएगी, इसकी फ्रंट लुक जाएगी। साइज जा रहे हैं 38, 40, 42, 44 एंड 46। 46 में आपको साइज मिलने वाले हैं, जल्दी जल्दी से बुक करवा देना। प्राइस रेंज जाएगी ओनली 1495 इसकी, शिपिंग ऑल ओवर इंडिया फ्री जा रही है। जल्दी से बुकिंग करवाना, ऑर्डर प्लेस करना, बिकॉज स्टॉक कम है।